पेट्रोल आणि डिझेलच्या वाढत्या किमती विरुद्ध ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिम अकोला युनिटने बॅरिस्टर असोउद्दीन ओएसी यांच्या आदेशानुसार अकोला जिल्हा दंडाधिकारी कार्यालयावर हल्ला चढून निषेध दर्शविला आणि केंद्र व राज्य सचिवांना विनंती करून निषेध नोंदविला अब्दुल मुनाफ यांच्या नेतृत्वात ही चळवळ उभी राहिली त्यामध्ये नगरसेवक मुस्तफा पहलवान मोहम्मद मोहसेन आसिफ अहमद खान चांद खान इरफान खान इम्रान खान अधिकारी व कार्यकर्ती उपस्थित होते आज अकोला शहर मजलिस मुस्लिम की तरफ से जिला अधिकारी कार्यालय आरोप आकर हमने जिला अधिकारी को यह निवेदन दिया है हमारे अकोला के सदर अब्दुल मुनाब साहब इनके नेतृत्व में इस देश के अंदर जो तो हाल यहाँ की देश की सरकार गरीबों का कर रही है यहाँ की जनता का कर रही है कि डेढ़ साल से कोविड का यहाँ पर काम चल रहा है लोग परेशान है लोग मर रहे हैं गरीबों के घरों में खाने को कुछ नहीं है ऐसे पीरियड में यहाँ की सरकार डीजल और पेट्रोल के दाम लगातार बढ़ाते बड़ा, जा रही है मुझे लगता है जब से कोविड का पीरियड आया है इस देश के अंदर 24-25 बार डीजल के जो दाम है वो सौ के पार चले गए लगातार बढ़ाने बढ़ाने से जिसका भार भारत रेशा के नीचे जीने वाले और गरीब तबके के लोगों को हो रहा है सरकार एक तरफ हमारे को इस देश की जनता को दो रुपए तीन रुपए किलो का चावल और गहू मुफ्त में देकर इधर करोड़ों रुपए के घोटाले कर रहे हैं ऐसा हमारे समझ नहीं आ रहा है इसीलिए हमने इस देश के अंदर पूरे महाराष्ट्र के अंदर आदरणीय इम्तियाज जलील महाराष्ट्र अध्यक्ष और कपाली कार्यकारी अध्यक्ष इनके नेतृत्व में यहाँ कर यहाँ के शहर अध्यक्ष के मार्गदर्शन में जिलाधिकारी का एक निवेदन दिया आसिफ खान विदर्भ न्यूज अकोला